सो दिस इज़ रिनोवाई ड्रॉप्स फॉर योर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन कॉज ड्यू टू एलर्जेंस, चाहे वो कोल्ड है, कफ, कोराइज़ा है या आपको साथ में हेडेक है। बहुत ही पुराना कोराइज़ा है, बहुत ही पुराना कोल्ड है, पोस्ट नेज़ल ड्रिप्स है, अगर आपको लॉस ऑफ स्मेल है यानी आपकी सूंघने की जो क्षमता है वो भी कम हो गई है और आपको सुबह उठते ही बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, आपका जो फोरहेड है वो आपको हैवी लगता है, तो ऐसी कंडीशन में आप इसकी 15 से 20 बूंद में 3 बार लीजिए। कितना भी पुराना आपको रेनाइटिस है या साइनसाइटिस है वो जो है अगले ही दिन से आपको इसमें फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा। बहुत ही क्विकली जो है आपके सिम्टम्स में जो है इम्प्रूवमेंट आपको दिखने लगेगी। तो एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करें।